अस्सलाम वालेकुम। ज़ैन मोबाइल लैब में खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आइए शुरू करते हैं एक नई वीडियो के साथ। मुझे ज़ैन मोबाइल लैब चैनल पर कमेंट्स आए हैं कि जब मोबाइल में चार्जिंग बेस लगी होती है USB पोर्ट कंप्यूटर से कनेक्ट करने के लिए और चार्जर से कनेक्ट करने के लिए, तो उसमें प्लस माइनस की तरतीब का पूछा गया है कि प्लस किधर होता है, माइनस किधर होता है। तो वैसे जो चैनल पर नए आने वाले दोस्त हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि जब भी चैनल का विज़िट करें तो चैनल में देख लिया करें। काफ़ी सारी वीडियो जो हैं वो बेसिक से मोबाइल रिपेयरिंग और मोबाइल सॉफ्टवेयर सीखने के लिए हमारे चैनल पर मौजूद हैं। तो एक नज़र उन वीडियोस पर जो हम पहले बना चुके हैं देख लिया करें, और अगर किसी चीज़ का जो मसला किसी मसले का हल नहीं मिल रहा तो वो आप हमसे कमेंट करके जिस टाइप की आप वीडियो देख रहे हों उसी टाइप की वीडियो पर उसी टाइप का मसला आप हमसे पूछ सकते हैं। और कमेंट्स के रिप्लाई के लिए ये चीज़ ज़रूरी है कि आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हम आपको रिप्लाई नहीं करेंगे। तो अभी मुझे कैसे पता लगेगा वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि मुझे किस तरह पता चलता है कि आपने सब्सक्राइब किया है या नहीं किया। बहरहाल इस टाइम शुरू करते हैं। तो मैं पहले आपको एक सिंपल और आसान तरीका बता देता हूं और उसके बाद मैं वन बाय वन करके जितनी मेरे सामने पड़ी हुई है चार्जिंग पोर्ट्स मैं आपको बताऊंगा कि उनमें प्लस किधर है और माइनस किधर है। ये आप देख सकते हैं मेरे पास ये एक डेटा केबल है, यानी कि यूँ समझ लें कि चार्जर की एक तार है और इसकी कंपनी आप देख सकते हैं यहाँ पर ओपल प्लस। तो जब भी हम मोबाइल में चार्जर लगाते हैं या तो इस तरह लगाते हैं या इस तरह लगाते हैं, दो ही तरह से बेस लगी होती है। अगर तो जिस तरह ये चार्जिंग जैक है, अगर इस तरह का चार्जिंग जैक होगा तो हम चार्जर इस तरह लगाएंगे, यानी कि ये जो इस डेटा केबल को या चार्जर की तार को मोबाइल के अंदर रोकने के लिए ये जो दो पॉइंट्स बने होते हैं लॉक होते हैं, ये जैसे ही हम चार्जर की तार या डेटा केबल मोबाइल में एंटर करते हैं तो वो वहाँ पर रुक जाती है। जाकर हमें पता चल जाता है कि मुकम्मल जो है वो कनेक्ट हो चुका है बेस के साथ, या बेस में या मोबाइल में चार्जर जो है वो उसकी जगह तक जा चुका है जहाँ तक उसको जाना चाहिए। और अगर इस टाइप की बेस हो तो हम इस तरह घुमाएंगे। तो अगर ये बेस है तो इसके पीछे 5 पॉइंट्स हैं कनेक्शन के लिए। तो ये पॉइंट जो है ये प्लस का है और ये पॉइंट जो है ये माइनस का है। और जो ये पॉइंट्स है मैं थोड़ा आगे करके लिख देता हूँ। ये जो पॉइंट्स है ये दो मैं लंबी कर लेता हूँ, डेटा माइनस, और ये जो है ये डेटा प्लस। और ये जो है ये चार्जिंग में या USB से कनेक्ट करने में काम नहीं करता, बल्कि ये पॉइंट इसके मुख्तलिफ इस्तेमाल हैं। फ़िलहाल मैं इसको नील लिख देता हूँ कि इसका चार्जिंग में या बेस की ये डायरेक्शन है इसमें कोई ख़ास किरदार नहीं है। अब आपने सिर्फ ये जानना है कि प्लस किधर है और माइनस किधर है। ये जो पॉइंट है, अगर डेटा केबल को हम इस तरह इस बेस में एंटर करेंगे तो पॉजिटिव इधर आ जाएगा और नेगेटिव इधर, और अगर हम इस तरह लगाएंगे तो ये दूसरी बेस है। इसके भी पीछे 5 पॉइंट्स हैं। 5, तो ये इसका प्लस है और ये माइनस।
और ये जो 2 पॉइंट्स हैं ये D- और D+, और ये पॉइंट जो है ये वो नील खाली N में यहाँ पर लिख देता हूँ। तो चार्जिंग जैक जितने भी मोबाइल में हैं, जितने भी एग्जाम हैं, उनमें अभी टाइप C और C टाइप जो नए फ़ोन आ रहे हैं उनमें है कि उनमें उल्टी सीधी का मसला ही नहीं है, पॉइंट ही काफ़ी हैं। और आईफोन में, लेकिन ये जितने भी यहाँ पर जैक पड़े हुए हैं, चार्जिंग के कनेक्टर, चार्जिंग बेस, मोबाइल के लिए USB पोर्ट, कंप्यूटर से कनेक्ट करने के लिए, इनका सिर्फ इतना ही है। अब इस तरह ये रख लें आप, तो ये और ये सेम है, यानी कि चार्जर इसी तरह लगेगा। तो इधर इसका पॉजिटिव हो जाएगा, इधर इसका नेगेटिव हो जाएगा। और अगर ये हम रख लें, क्योंकि इसी तरह मैंने रखा हुआ है जिस तरह ये बोर्ड पर फिक्स होगी, बोर्ड पर लगेगी, तो इसका प्लस जो है वो इधर और इसका माइनस इधर। लेकिन इसमें मैं इस तरह उल्टी इसको कर देता हूँ। आप देख सकते हैं कि इसमें पॉइंट्स जो हैं वो एक से ज़्यादा हैं, यानी कि ये 5 पिनों वाली बेस और ये 7 पिन वाली। तो मैं इसका भी थोड़ा आपको यहाँ पर बता देता हूँ। 1 2 3 4 5 6 7। ये साइड वाला पॉइंट भी छोड़ दें और ये पॉइंट जो है ये इन दोनों को छोड़ दें। तो ये पॉइंट जो है, ये पॉइंट ये प्लस वाला है और ये ग्राउंड या माइनस, और इसी तरह ये डेटा माइनस और ये डेटा प्लस है, यानी कि डी प्लस और D माइनस। तो इसी तरह ये जो दूसरे चार्जिंग जैक हैं सबका इसी तरह है, यानी कि जिस तरह ये है तो इसका आ जाएगा प्लस इस तरफ, माइनस इस तरफ। और ये जो बेस है ये वाली, इसका भी है कि प्लस इस तरफ आ जाएगा, माइनस इस तरफ। और ये वाली जो चार्जिंग बेस है S4 की है, सैमसंग की, तो इसका और इसका एक ही सिस्टम है, यानी कि चार्जर की तार इस तरह लगेगी तो प्लस जो है वो इधर आ जाएगा और माइनस इधर आ जाएगा। बिल्कुल बहुत आसान है यार, इसमें इतनी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बस मीटर से चेक कर लिया करें और लगाएं। उल्टी बेस लगाकर चार्जर लगाने से मोबाइल का नुकसान हो सकता है। वैसे जब भी उल्टी बेस लगाकर चार्जर लगाया जाए तो लाइट बंद हो जाएगी, ऐसे काफ़ी मसले आते हैं मोबाइल रिपेयरिंग में। तो उम्मीद करता हूँ कि ये जो आपका पूछा गया सवाल है इसका जवाब आपको मिल गया होगा कि चार्जर की जो बेस होती है मोबाइल में जो लगी होती है उसका प्लस और माइनस किधर होता है। तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल ज़ैन मोबाइल लैब को सब्सक्राइब कर लें। अपना ढेर सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।